بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نظر قلوب العارفين بنظيم معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وسحره وبسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام أكثر مدارسة العلماء ومناقشة الحكماء صلوات على محمد وعلى محمد اعزائي گرامی ہم آپ کی خدمت میں کوشش کرتے رہے یہ سلسلہ مجالس عہد نامہ جناب مولا کائنات پیش کریں میں مکمل نہیں کر سکا بلکہ اس کا آدھا بلکہ شاید ایک بٹا چار حصہ بھی مکمل نہیں کر سکا زندگی ملی مہلت ملی تو انشاءاللہ اگلے برس اس کو مکمل کروں گا اسی مقام پہ اگر زندگی نے مہلت بخشی اذان گرامی مولا کائنات نے کچھ اصول دیے ہیں انسان ہمیشہ اپنے کو مشورہ دیتا ہے اپنے کو نصیحت کرتا ہے لیکن مولا کائنات کی عظمتوں کو سلام جب آپ اپنی وصیت بھی لکھتے ہیں تو ان الفاظ سے لکھتے ہیں اسی کما اے میرے دو بیٹوں حسن حسین علیہ السلام میں آپ دونوں کو وصیت کرتا ہوں وجمیع ولدی اور اپنے تمام بیٹوں کو وجمیع اشیعتی اور میرے تمام کے تمام ماننے والوں کو ومن بلغ کلامی اور جس جس تک میری بات پہنچ رہی ہے اسے وصیت کرتا ہوں مولا کی عظمت اتنی زیادہ ہے کہ اپنے ماننے والوں کو اپنے بیٹوں کی صف میں لا کھڑا کیا کہ وصیت صرف بیٹوں کو نہیں ہے بلکہ تمام ماننے والوں کو ہے تو اب اگر جو جو ماننا چاہے مولا کی وصیت ہے اس میں مولا نے بہت سے الفاظ کہے اس مقام پہ حضرت مالک کے اشتر سے فرما رہے ہیں مولا کائنات اے مالک جب آپ حکومت سنبھالیے گا حکمرانوں کو نہیں ہے صرف یہ مشورہ سب کے لیے ہے تو اکثر مدارسۃ العلماء جب بھی جا کے بحث کرنا مباحثہ کرنا سیکھنا تو علماء سے علم والوں سے دانش مندوں سے جو بھی علم رکھتا ہے اس سے جا کے سیکھنے کی کوشش کرنا مولا کس کو کہہ رہے ہیں حضرت مالک اشتر کو بھئی دیکھیں سرور کائنات نے کہا کہ ان سے اور مولا کائنات سے بڑا دنیا میں کوئی عالم نہیں ہے اور مولا سے بڑے بڑے افراد نے بڑے بڑے سوالات کیے
बड़े से बड़े अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बड़े से बड़े दुश्मन ने इस बात का करार किया है कि अली के इल्म का कोई बराबरी करने वाला नहीं, बड़े से बड़े दुश्मन ने माना। और मौला ने इस अंदाज से जवाब दिए हैं, ये खुदा भी एक मकाम पे फरमाते हैं कि लो जो अलत विसादा, अगर मेरे लिए तकिया लगा दिया जाता, ये अरबी की सलाह है, यानी मुझे आराम करने दिया जाता, मुझे जंगों में ना घसीटा जाता, तो मैं अहले तौरात को तौरात से जवाब देता, जबूर वालों को जबूर से जवाब देता, इंजील को मानने वालों को इंजील से जवाब देता, जो कुरान को मानते हैं उन्हें कुरान से जवाब देता, और जो किसी किताब को नहीं मानते उन्हें अक्ल से ऐसा जवाब देता कि हर आदमी कहता अली से बेहतर कोई कलाम नहीं करता। आवाज आ रही है नहीं? अब बेहतर है? अब तक आवाज आ रही थी? लजाने ग्रामी मौला कायनात फरमाते भाई कोई दुनिया का आदमी किसी किताब से मुझसे सवाल करे, अपनी किताब से कहे कि मुझे दलील दीजिए, मौला ये कहते हैं कि मैं, यानी क्या मतलब कि उनकी किताबों से बताऊं, यानी उन्हीं की किताब से मैं हक निकाल के दिखाऊं। कहना बड़ा आसान होता है। मौला फरमाते मैं उनको उनकी किताब से हक, उनको उनकी किताब से हक निकाल के दिखाऊंगा। अल्लाह के रानी एक जुमला पेश कर रहा हूं, बहुत बड़े मेरे दोस्त भी रहे हैं, डॉक्टर थॉमस प्रोफेसर है स्वीडन की एक यूनिवर्सिटी में, थॉमस मैकेल्विन के नाम से, थॉमस मैकेल्विन अमेरिकन है, नेटिव अमेरिकन है, और मुसलमान हो गए हैं और अब अहले बैत के मानने वाले हैं, शिया हैं, और थॉमस मैकेल्विन से उन्होंने अपना नया नाम रखा है अली हैदर। तो बहुत बड़े प्रोफेसर है, बहुत काबिल आदमी, उनकी भी एक तरह किताबें हैं। मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि उन्होंने करबला के वाक़े को तौरात से, इंजील से, गीता से, बड़ी बड़ी मुकद्दस किताबों से साबित किया। वाक़े करबला, अगर मजमा हो मेरे साथ, वाक़े करबला को तौरात से, ज़बूर इंजील से बहुत से लोगों ने, हमारे भी उलमा ने साबित किया, लेकिन प्रोफेसर थॉमस मैकेल्विन, आप जाके ऑनलाइन उनकी किताबें देखिएगा, इस्लाम इन द बाइबल, बेतहा किताबें हैं। ये पहला मैंने आदमी देखा कि सिर्फ वाकया करबला को तौरात और इंजील से साबित नहीं किया, इन्होंने गदीर को, कहना बड़ा आसान, गदीर को इंजील से साबित किया कि जनाब ईसा इतने सदियों पहले खबर दे गए थे एक आखिरी नबी आने वाले हैं, वो आखिरी नबी गदीर में मन कुंदों का ऐलान करेंगे। इल्म में जनाबे मौलाए कायनात का कोई सानी नहीं, कोई ये भी नहीं कह सकता कि मैं करीब हो सकता हूं। एक जुमला मैं पेश करके आगे बढ़ जाऊंगा, बहुत से चेहरे मैं देख रहा हूं कि मुख्तलिफ इमाम बारगाहों से यहां मौजूद हैं, मैं तीन जगह पे मजालिस पेश कर रहा हूं। तो अल्लाह ने गिरामी उम्मत के बड़े से बड़े आलिम को जब आप मौलाए कायनात के सामने लाएंगे तो मौला समंदर नजर आएंगे, वो कब्र कोई जनाबे मौलाए कायनात, बल्कि जो कुछ उनके पास भी है ना वो भी मौला ही से लिया हुआ। कुरान अगर किसी ने समझा तो अमीरुल मोमिनीन से, हदीस को समझा तो, मैं एक जुमला पेश कर दूं, मौला फरमाते हैं अगर तुमने कुरान को समझना है या सुन्नत नबवी को, मुझसे समझो। अब सुनिए जुमले को, मौला कहते हैं कुरान की हर हर आयत को मैं वैसे जानता हूं जैसे वो आयत आई है, पैगंबर की सीरत को, पैगंबर की सुन्नत को मैं जैसे जानता हूं कोई नहीं जानता, क्योंकि कुछ मक्के में साथ थे मदीने में नहीं थे, कुछ मदीने में साथ थे मक्के में नहीं थे, कुछ मदीने में मस्जिद में थे घर में नहीं थे, कुछ घर में थी मस्जिद में नहीं, पता नहीं लोग हैं या नहीं है, पता नहीं मतलब है या नहीं है। मौला फरमाते हैं सीरत नबी को समझना हो तो मुझसे समझना, मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। मौला फरमाते हैं मैं अपने अंदाज से तर्जुमा करूंगा, मजमे की तवज्जो रहे, मैं मक्के में भी साथ था मदीने में भी, मैं सफर में भी साथ था हजर में भी, मैं घर में भी साथ था मस्जिद में भी,
मैं जंग में भी साथ था, सुलह में भी, मैं फर्ज में भी साथ था। नमाज कैसे पढ़ते हैं?
नियत करेंगे तकबीरतुल अहराम, फिर फातिहा, दूसरा सूरह, रुकू, फिर सजदे में जाते हैं। मेरा दिल कर रहा है सजदा नमाज के अंदर अफजल है, पहले सजदा कर लो, बाद में रुकू करो, फिर क़िरात कर लो। कर सकता नहीं? क्यों? क्या कुरान में लिखा के नहीं कर सकता? तो तुम्हें मजमा है या नहीं? तवज्जो भाई, फजर से लेके मगरिब तक कराची में तकरीबन 16 घंटे बनते रोजे, 15, 15.5, 16 घंटे बनते, इससे ज्यादा नहीं है मजमा भाई? जितना मुझ में सीने में दमने में होता जोर लगा रहा हूं, 16 घंटे बनते हैं। कब से? फजर से पहले से लेके मगरिब तक। मैं कहता हूं 16 घंटे बने, मैं जोहर पे रोजा रखूंगा, आधी रात पे खोल दूंगा, अभी भी सारा मजमा नहीं है, बस 16 घंटे पूरे हो गए, पहुंच गए मेरे बहुत से लोग, मैं चाह रहा हूं मेरे बच्चे भी पहुंच गए। 16 घंटे मैंने पूरे कर लिए, परवरदिगारा तूने जो वक्त बताया था 16 घंटे बनते हैं, अपनी मर्जी से कर लूंगा, रोजा सही है? नहीं तो क्या कुरान में लिखा है कि ऐसा नहीं कर सकते? उम्मत के पास जवाब नहीं था, मैं उम्मत ही कहूंगा और कुछ नहीं कहूंगा। कुछ लोग पहुंच गए और कुछ लोग जब तक मैं उंगली पकड़ के नहीं पहुंचाऊंगा नहीं पहुंचेगा। पाकिस्तान के मौजूदा हालात के तनाजुर में पेश कर रहा हूं, बड़े आराम से सुनिएगा। उम्मत के हराम अजय जाने के हमें सरवरे कायनात के बाद उम्मत को मसाइल पेश, यह मसला कुरान से लिखा, कजावत का यह मसला, सामने कोई मसला आ गया, कभी ये फैसला कर दिया मौला मस्जिद में आए का फैसला यूं नहीं है। कई आली मैंने आयत को ऐसे ही समझा का आयत समझ नहीं आई, मैं समझाता हूं, पता नहीं मजमा है या नहीं। मौला ने दोबारा आयत पढ़ी, नया फैसला किया, बड़ी बड़ी जलील और कदर इस्लाम की हस्तियां कहने लगे, या अली खुदा हमें वो दिन न दिखाए जब आप ना हो हम अकेले रह जाए, आप ना होते तो हम हलाक हो जाए। बहुत से अफराद बे इंतहा अजीब और गरीब बाज़ का एतराज कर देते हैं, नहीं आज अहले बैत से मदद नहीं मांग सकते, आज जनाबे अब्बास से मदद नहीं मांग सकते माज़ अल्लाह, आज मौला अली से मदद नहीं मांग सकते, आज आप मोहम्मद वाले मोहम्मद अली मुसलमान से मदद मत मांगे, नहीं मांग सकते। क्यों? वो माज़ अल्लाह मुर्दा है, मुर्दों से मदद मांगना बिदत है, मुर्दा मदद नहीं कर सकता। तवज्जो सारे मजमे की हो, सामने से जवाब दूंगा कुरान की आयात से, किसी के जहन में शक न रहे। आप किसी मुसलमान से पूछ लें, गुनाह नहीं करते हैं? हाँ करता हूं, मैं तो गुनहगार हूं। अच्छा गुनहगार है, ये गुनाह क्यों करते हैं? कब मैं नहीं करता, यू वसवसों के सुजूरिनास कुरान की आयत है, शैतान दिलों में वसवसा डाल देगा, अभी भी सारा मजमा नहीं है। वो कहते हैं शैतान वसवसा डालता है, हम गुनाह कर देते हैं। अच्छा शैतान ने मरदूद दिलों में वसवसा डाल सकता?
गुमराह कर लेता, और वो जो हाथी है पर हक है वो दिलों में मदद नहीं डाल सकता। इल्म में जनाबे मौलाए कायनात का कोई सानी नहीं,
तो कनार के तमाम साहबा कहते थे कि जनाबे मौला कायनात से सीखो, मौला कायनात अली से, और वो पहचान भी लेते थे मोमिन और मुनाफिक को। तो आज मैं जो पेश करना चाह रहा हूं, जहां तक मैंने बात को पहुंचा, फैसला जो भी अली करेंगे वो हर्फ आखिर हो। तो कई मरतबा ऐसा होता है कि बहुत से अफराद पैगंबर इस्लाम की हदीस को मैं मुकम्मल कर दूं जो मैंने शुरू की थी, कहा या रसूल अल्लाह आपने कहा जो आले मोहम्मद की मोहब्बत रखता हो वो मरता नहीं शहीद होता, और अगर कोई भूख रखता हो तो आपने फरमाया अल्लाह और मेरे सहाबा जान लो आले मोहम्मद जो भी आले मोहम्मद के बोझ में मरे मक्तूबुन आला जमीन उसकी पेशानी पे रोज़े क़यामत लिखा होगा खुदा मायूस में रहमतुल्लाह ये अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद हो गया। सोहबत में रहना, उलमा हमेशा जिंदा रहे, इल्म वाला जिंदा रहेगा, और ए मालिक जब मशवरा करना तो हिकमत वाले से मशवरा करना, अली से बड़ा कोई हकीम नहीं है। अल्लाह की रानी हदीस है ना, रसूल खुदा दुनिया को हिकमत देने आए, इल्म देने आए। हदीस में दोनों है, आपने पहली हदीस सुन रखी है अल्लाह मदीनतुल इल्म में बाबा मैं इल्म का शहर हूं अनीस का दरवाजा। दूसरी हदीस भी अना दारुल हिकमत वालियुन बाबा हिकमत का घर भी मैं हूं और अली इसका दरवाजा है। जो अली का बोझ रखे उसकी अकल मारी जाती है। ये बोझ अली बड़ी अजीब और गरीब सी नामुराद बीमारी है, हर बीमारी का इलाज मिल जाए। अब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि कैंसर का भी इलाज आ गया, उन्होंने मशीनें बना ली हैं, आपको रेडियोथेरेपी करते हैं, कीमोथेरेपी करते हैं, कैंसर तक का इलाज है। लेकिन अली के बोझ की बीमारी ऐसी है जिसका कोई इलाज नहीं सिवाय जहन्नम की आग के। दुनिया के अंदर हर बीमारी का इलाज, लेकिन जनाबे मौला कायनात के बुक्स का इलाज है सिवाय जहन्नम के कुछ नहीं। जब तक चलेगा नहीं तब तक उसका इलाज ठीक नहीं होगा। अल्लाह के रानी मैं जुमलों को पेश करना चाह रहा हूं, मौला कायनात खुद फरमाते हैं कि सात मकामात रसूल खुदा ने फरमाए मरने से लेके कयामत तक, सात मकामात जिन पे आले मोहम्मद की मोहब्बत काम आए। इंदल मौत, मौत के वक्त आने वाले मलकुल मौत को एक एक की पहचान है, पता नहीं लोग हैं या नहीं है। हजरत मलकुल मौत हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को एक एक की पहचान है, चेहरा देख के पहचान लेते हैं दिल की कैफियत क्या है। ये कि बैठ जाएंगे, बहुत से लोग बाहर कह रहे हैं कि उनको नजर नहीं आ रहा है, बैठ जाइएगा जो लोग खड़े हैं। अब मुझे मालूम है जगह नहीं है, दूर दूर मुझे बताया सड़कों पे भी लोग हैं, मुझे बाहर से इशारे कर रहे हैं कि भाई लोगों से अगर बैठ जाए, जगह नहीं है कहीं बैठने की, जो लोग बेचारे खड़े हैं जनाब सैयदा आपकी जहमतों को कबूल फरमाए। मैं देख रहा हूँ लोग बाहर खड़े हैं सड़कों पर बैठे हैं, जगह नहीं है, हाथ जोड़ के बस जितना पेश कर दो। ऐसा ना कि यानी सात मकाम पे हबीबे खुदा फरमाते हैं हुब्बी नाफ़ियतुन फिस सबअति मवादिया, मेरी और मेरे अहले बैत की मोहब्बत सात मकामात पे काम आएगी। कितने मकामात पे? अहवाल हुन्ना आलिमा, जिनका हॉल परेशानी बहुत ज्यादा। पैगंबर फरमा रहे किससे? सहाबा से। पहला मकाम इंदल मौत, मौत के वक्त आने वाले हजरत मलकुल मौत को पता है कौन मोहम्मद वाले मोहम्मद का चाहने वाला है, कौन बुज़ रखने वाला है, बुज़ रखने वाले की रूह और चाहने वाले की रूह और अंदाज है। अब तक तो लोगों ने मौत से डराया होगा, मैं मौत का खौफ निकाल रहा हूं। पहला मकाम हबीब खुदा के हदीस मुकम्मल करूं।
के रहने दो, वक्त है अभी 5 मिनट वक्त चले। पहला मौत फिर कब, दूसरा कब्र, तीसरा इनका सवाल मुनकिर व नकीर, तीसरा सवाल मुनकिर नकीर पे, वो भी फरिश्ते हैं, उन्हें भी पता है दिल में क्या है, खूब है जो वो चलते रहिएगा। इंदर नशूर जब कब्रों से दोबारा उठाए जाओगे तब भी पैगंबर फरमाते हैं मेरी और मेरे आल की मोहब्बत काम आए। इंदर मीजान जब आमाल को तोला जाएगा मोहब्बत तराजू को झुका देगी, बुग्ज बुरे आमाल को बढ़ा देगा। तवज्जो, फिर फरमाते इंदर शराब तमाम मकाम 7 मकामात पे सिर्फ मेरी और मेरे हजरत की मोहब्बत, और 3 मकामात पे मौला अली कहते हैं खुद आऊंगा। कितने मकामात पे मौला कहते हैं मेरे रसूल खुदा ने फरमाया 7 पे बड़ी परेशानी, 3 पे खुद आऊंगा। क्या मौला कौन कौन से मकाम का? इंदर मौत, मौत पे आज कहूंगा मलक और मौत रुक जा ये मेरा, पता नहीं लोग हैं या नहीं है। दूसरे मकाम पे क्या जब कब्र में जाएंगे सवाल मुनकिर नकीर पे खुद आऊंगा। तीसरा सिरात पे, मौला सिरात पे क्यों? क्या पुले सिरात होगा मैदान महशर से जन्नत तक, बीच में होगी जहन्नम, मैं जहन्नम को देख के कहूंगा शक्ल देख के हाला जी हाला जब जहन्नम को बताऊंगा ये मेरा है इसे छूना मत, दूर हो जाते हैं। इसलिए मौला ने फरमाया वसीयत में कहते खबरदार इल्म से दूर रहना, इल्म से वाबस्ता रहना, हिकमत से वाबस्ता रहना। मैं जानता हूं आज 8 मुहर्रम है और दुनिया में हजरत अब्बास अल-अब्बास लश्कर हुसैनी के सिपहसालार, हजरत अब्बास का इल्म, उनकी अजमत, उनका किरदार, उनकी पाकीज़गी, उनकी इस्मत, उनकी वफा, उनका गाजी होना, ऐदाने किरामी दुनिया में आलम इस्लाम में 2 अल्फाज है शहीद और गाजी। सुन रखे हैं सब, इस्लाम में शहीद का मकाम ज़्यादा है, ऐसा है या नहीं? शहीद का मकाम, हजरत अब्बास मैदान करबला के शहीद हैं। तवज्जो, हाथ जोड़ के कहूँगा भी मैं मसायद पे नहीं आया, हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम शहीद हैं, ऐसा है या नहीं? लेकिन कभी आपने सुना शहीद अब्बास? कुछ लोग बहुत गा, सारी दुनिया कहती है गाजी अब्बास। तवज्जो, कभी नहीं कोई कहता शहीद अब्बास, जबकि शहीद है, जो शहीद हो के भी गाजी हो। अल्लाह अकबर, एक जुमला पेश कर रहा हूं, जब भी जंग होती है ना
वो फौजों में, तो जंग से पहले दोनों लश्कर अपने अपने परचम बदल करते, ऐसा ही है। लेकिन जब खत्म होती है ना जंग, तो सिर्फ एक परचम बदल होता है, और वो परचम होता है फातह का। जंग जीतने वाले का परचम बदल होता है, हारने वाले का नहीं। तवज्जो, जंग से पहले दोनों फौजों के परचम, जंग के बाद सिर्फ जिसकी फतह हो। अब सारी दुनिया से पूछे, बताओ यजीद का परचम कैसा था? किसी को नहीं पता। पूछे बताओ हुसैन का परचम कैसा था? सब कहेंगे परचम अब्बास। अज़ादाने गिरामी, सबसे बड़ी निशानी हुसैन इब्ने अली की फतह थी, हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम का अलम है। मेरी बात पहुंच गई? दुनिया में परचम फातह का बुलंद होता है। आज कई दुनिया के मुल्कों को पता ही नहीं है कि उनके मुल्कों में भी अब्बास का परचम बुलंद है। अदाने गिरामी, मैं मुसलसल सुन रहा हूँ, खतरा है, हालात ख़राब हैं, ये है वो है, और वार्निंग्स हैं, खुद तमाम इदारे परेशान हैं कि कल और परसों में बे इंतहा परेशानी का आलम है। लेकिन बस अपने बच्चों को जब भेजें जुलूस में, तो बस एक जुमला कह के, परवरदिगारा हमने अपने बच्चों को अब्बास की ज़मानत में दिया है, अल्लाह को मोहम्मद व आले मोहम्मद को हज़रत अब्बास से बहुत मोहब्बत है। क्यों? उन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया है, इसीलिए अल्लाह ने बदले में हज़रत अब्बास के परचम को हर जगह बुलंद किया कि हज़रत अब्बास ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया। आज मैं चंद जुमले पेश करूँ उससे पहले के मसाइब के। आप जानते हैं ना, जनाब अब्बास जब बहुत कमसिन थे, तो जनाब उम्मुल बनीन ने कहा, हज़रत अब्बास की वालिदा गिरामी हज़रत उम्मुल बनीन, जिनका नाम भी फातिमा था, और वो बहुत बड़े एक कबीले से थे, बनी किलाब से, और उस कबीले के भी सरदार हिज़ाम की बेटी थी, एक बहुत बड़े सरदार की बेटी थी, जिनके अजदाद शुजात में मशहूर थे। जनाब अब्बास से फरमाने लगे, बेटा अब्बास मेरी एक वसीयत याद रखना। हज़रत अब्बास बहुत छोटे, कहा अब्बास कभी भी हसन हुसैन को भाई कहने मत बोलना। तो जनाब अब्बास ने सवाल किया, अम्मा क्या वो मेरे भाई नहीं? कहा बेटा वो आपके भाई हैं, लेकिन वो दोनों फातिमा के लाड़ हैं और तुम कनीज के बेटे हो। जनाबे उम्मुल बनीन कनीज नहीं थी, लेकिन अपने आप को पूरी जिंदगी जनाब सैयदा की कनीज कहा। कहा बेटा तुम भाई हो, लेकिन तुम कनीज के बेटे हो। कहा फिर अम्मा मैं कैसे पुकारूं? जब मैं बुलाना चाहूँ अपने दोनों भाइयों को, भैया ना कहूँ, भाई ना कहूँ, तो कैसे बुलाऊं? तो आपने फरमाया हमेशा कहना सैयदी व मौलाई, आका और मौला कह के बुलाओ। पूरी ज़िंदगी हज़रत अब्बास ने इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को आका और मौला कहा, सैयदी व मौलाई, कभी नहीं कहा भाई। यहाँ तक के आदमी ने जनाब अब्बास से कहा, अब्बास आपने वो तमाम खूबियाँ हैं, खूबसूरत भी हैं, इल्म वाले भी हैं, हर शुजा भी हैं, सखी भी हैं, आप भाइयों से कांधे से कांधा मिला के क्यों नहीं चलते, पीछे क्यों चलते हैं? का खबरदार, वो नबी के नवासे हैं, और मेरी माँ ने मुझसे कहा है कि तू कनीज का बेटा है। मैं जुमलों को अगर पहुँचा सकूँ, तो अब जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम जब करबला आए ना, तो दो मुहर्रम को मैंने पेश किया था, जनाब हुर का जब लश्कर आया सामने, तो जनाब अब्बास ने जुमला कहा था, मौला अगर इजाज़त दें तो मैं इन्हें देख लेता हूँ, 1000 ही का तो लश्कर। तो जनाब सैयद शहदा ने फरमाया, अब्बास मैं पहल नहीं करना चाहता। जनाब अब्बास के जहन में बात रह गई, 9 मुहर्रम को हमला हो गया। जब उमर साद के लोगों ने हमला किया ना, तो जनाब सैयद शहदा खैमे में जनाब सैनब के साथ तशरीफ फरमा थे, और बता रहे थे कौन कौन शहीद होगा, कैसे शहीद, भी रो रही हैं,
इतने में जनाबे अब्बास आते हैं और कहते हैं मौला हमला हो गया। जनाबे अब्बास यहां खबर नहीं दे रहे थे बल्कि इजाजत मांग रहे थे। मौला आपने फरमाया था हम पहल नहीं करेंगे, मौला अब दुश्मनों ने हमला कर दिया, यानी इस अंदाज से कह रहे मौला हमला हो गया, यानी अब आपकी इजाजत है। जनाबे सैयद शहदा ने जुमला फरमाया, तबरी हमारे मौरखीन में नहीं, 700 साल पहले एक अहले सुन्नत के बहुत बड़े मौरख गुजरे तबरी, तबरी तक ने यह जुमला लिखा। मौला हुसैन ने क्या फरमाया, अपने नफ्स से लगन लगा, मेरे लखते मेरे अब्बास मेरी जान आप पे कुर्बान, बस एक मर्तबा उम्र सात से कहें आज हमला ना करें, कल हमला कर दे। हम जनाबे अब्बास ने अमामा उतारा घुटने पे मामा, और एक मर्तबा आंसू बहने लगे और रोते हुए कहा मौला मेरी माँ ने मुझे बचपन से बताया है मैं आप पे कुर्बान। मौला ये आपने क्यों कहा? जाने के नाम ये मौला हुसैन ने कभी किसी से नहीं कहा, हत्ता हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम से भी नहीं कहा कि मैं तुमको कुर्बान। लेकिन जनाबे अब्बास की नफ्सियात को समझ रहे हैं ना कि मैंने अब्बास से इतना मुश्किल काम लेना है। वो जनाबे अब्बास जो कह रहे हैं इजाजत दें मैं आपके सारे दुश्मनों को मार लूं, मौला कहते हैं नहीं आप उनसे कहें एक रात के लिए रुक जाओ। जनाबे अब्बास की नफ्सियात के लिए बड़ा मुश्किल है कि हुसैन इब्ने अली के दुश्मनों से कलाम करे, लेकिन मैं कहूंगा जनाबे अब्बास आपकी अजमतों को सलाम, आपकी वफा को सलाम। सबसे मुश्किल काम था जनाबे अब्बास के लिए हुसैन के दुश्मनों से बात करना, लेकिन मौला हुसैन ने एक लहजे में काम ले लिया, अब्बास मैं आपके कुर्बान कहिए रुक जाओ। जनाबे अब्बास बाहर निकले गए थे देखिएगा तलवार को घुटने पे मार के तोड़ा। जनाबे अली अकबर ने पूछा चचा क्या बात है, कब मौला ने मुझसे कहा? जुमला में पढ़ गया हूं अब मैं दोहराऊंगा नहीं, कहा अली अकबर हुसैन के दुश्मन हुसैन के कातिल, पर अब्बास जाके कहे रुक जाओ, कहा चचा मैं कह दूंगा नहीं मौला का हुक्म मुझे है। अब जरा जुमलों को सुनिएगा, आए जनाबे अब्बास मैं पूरी शहादत पढ़ना चाह रहा हूं, आए जनाबे अब्बास और आगे कहा उमर साल मेरे भाई ने कहा है आज रुक जा कल हम पे हमला कर देना। उमर साल जनाबे अब्बास से बहुत ज्यादा डरता था, एक मरतबा देखा कहा ठीक है आज हम हमला नहीं कर रहे और कुछ, कहा मैं उससे कुछ कहूंगा, तुम मेरे भाई का दुश्मन है मैं तुझसे कलाम जायज नहीं समझता, अगर मेरे मौला का हुक्म ना होता मैं तुझसे कलाम भी ना करता। जनाबे अब्बास की अजमतों को सुनाओ, एक मरतबा शिमर आया का अमान नामा लाया, मैं पेश करने की कोशिश कर रहा हूं, क्या कहा शिमर ने, मैं अमान नामा लाया अब्बास आपके लिए आपके भाइयों के लिए अमान है हम आपको नहीं मानेंगे। जनाबे अब्बास ने जवाब नहीं दिया, मौला हुसैन ने कहा अब्बास जवाब दो। एक मरतबा आएगा क्या बात है क्यों आया, शिमर ने कहा मैं अमान नामा लाया हूं आपको अमान है हम आपको नहीं मारेंगे, कब तू हमें अमान देगा, अमान तलाश कर कल जब मुझे इजाजत मिलेगी सारी फौज एक तरफ में अली का लाओ। अजरक मन अजरक मन, मैं जानता हूं आप इस वक्त जनाबे अब्बास की हैबत को महसूस कर रहे हैं, लेकिन आज मैं कहूंगा जनाबे अब्बास का पुरस्कार चार बीवियों को देना है, पेश कर दो चार बीवियों के नाम। पहली बीवी जिन्होंने जनाबे अब्बास के लिए दुआ मांगी थी, परवरदिगारा मेरे मेरा एक हुसैन का ऐसा तरफदार इनायत फरमा, वो है जनाबे सैयदा। दूसरी बीवी जनाबे उम्मुल बनीन जिन्हें जनाबे अब्बास से बड़ी मोहब्बत थी, जानते हैं तीसरी बीवी कौन है, जनाबे ज़ैनब कुबरा जिन्हें भाई से बड़ी मोहब्बत थी। जब एक बरस के हुए जनाबे अब्बास, जनाबे ज़ैनब सहन में उंगली पकड़ा के अपनी जनाबे अब्बास को चढ़ा रहे थे, जनाबे मौला अली आए मुस्कुरा के देखा, मेरी बेटी मेरे बेटे को चलना सिखा रही है,
जनाब जैनब ने कहा नहीं बाबा मैं अब्बास के साए में चलना सीख रही हूं। बीबी को बड़ी मोहब्बत थी जनाब अब्बास से। अभी तो मैंने मसाज शुरू किए हैं। आप जानते हैं ना जब जनाब अब्बास दुनिया में तशरीफ लाए थे तो जनाब जैनब ने कहा था बाबा अपना ये बेटा मुझे दे दीजिए, बाबा मैं अब्बास को पालूं। 22 साल बड़ी है जनाब जैनब, 22 साल। जनाब जैनब ने कहा बाबा अपना ये बेटा मुझे दे दीजिए, बाबा मुझे अब्बास से एक दफा देखा है, मोहब्बत हो गई, मैं पालूंगी आपका ये बेटा, बाबा अपना भाई मैं पालूंगी। मौला ने कहा जैनब आपसे पहले हुसैन ने मांग लिया, अब आप सोचे जिसके सभी तरफदार है वो अब्बास कैसे होंगे। आपने सुना ना मजलिसों में शिया सुन्नी उलमा से कि जब जनाब इमाम हुसैन कब से थे, 2 महीने के थे, तो जनाब जिब्राइल नाज़िल हो रहे थे। क्या करते थे? मौला हुसैन का झूला झुलाते थे। टीवी पे शिया सुन्नी उलमा पढ़ रहे थे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मौला हुसैन का झूला झुला। जिस हुसैन का झूला जनाब जिब्राइल झुलाते थे वो हुसैन अब्बास का झूला झुला। परवरदिगारा मुझे भाई से बड़ी मोहब्बत है अगर अल्लाह। लेकिन मैं हाथ जोड़ के कहूंगा, मैंने कहा था 4 बीवियों को तोहफा देना, 4। आपने सोचा चौथी बीवी कौन है? अगर देख सके तो मेरी तरफ देखिएगा। चौथी बीवी बड़ी प्रसिद्ध बीवी है, उन्हें अपने चचा से बड़ी मोहब्बत है। जब भी उन्हें तमाचा लगता था वो पुकार के कहती थी रोटे। अभी तो मैंने शहादत पढ़ी है भाई, आखिरी आखिरी दिन है, परसों आशूरे का दिन है। बड़े बड़े उलमा कहते हैं ये दिन 7, 8, 9, 10 मुहर्रम के इमाम ज़माना के दिल पे बड़े गिरा गुजरते हैं। हम आजादार हैं लेकिन हकीकी आजादार इमाम ज़माना है। आज मैं हाथ जोड़ के कहूंगा आप जो भी पुरसा लेना जनाब सैयदा इन बीवियों के बाद नाम लेके इमाम ज़माना को पुरसा दो, इमाम ज़माना को हजरत अब्बास का। आए भाई हाथ जोड़ के कह रहे मेरे साथ चलिएगा, जरा कर्बला में चलिए। जैसे ही सुबह आशूर को गुजार हुई ना जनाब अब्बास आए, जनाब इमाम हुसैन की तरफ देखा। जनाब अब्बास बहुत बदावर है, बहुत खूबसूरत, आंखें बहुत बड़ी बड़ी थी। एक मरतबा मौला हुसैन की बारगाह में खड़े होकर मौला इजाजत है मैं उमर साद के यजीद के लश्कर को देख लूं? मौला हुसैन ने जनाब अब्बास को देखा था, अब्बास आप मेरी फौज के सिपहसालार हैं, अगर आप चले जाएंगे तो फौज को कौन देखेगा? एक मरतबा हमका हुआ, बुजुर्ग असहाब थे, एक ही हमले में 20 से ज्यादा असहाब मारे गए। जनाब अब्बास वापस आए, कहा मौला वो इतनी बड़ी फौज है, ये भूखे प्यासे असहाब, मौला बस एक मरतबा मुझे इजाजत दे दीजिए, इन सबको मैं देख लूंगा। मौला हुसैन ने हाथ पकड़ा कहा नहीं अब्बास अभी आप रुक जाए, आप मेरी फौज के सिपहसालार हैं। दूसरा हमला हुआ, बहुत से अंसार मारे गए। जब तीसरा हमला हुआ ना और जनाब हबीब गिरे तो जनाब अब्बास ने कहा मौला एक मरतबा मुझे इजाजत दीजिए, इनको मैं देख लूंगा। जनाब सैयद शहदा ने एक मरतबा फिर कहा अब्बास आप मेरी फौज के सिपहसालार हैं, अब मेरे देखिएगा। जब जनाब औलो मोहम्मद के नाशे आए ना, जनाब अब्बास ने कहा मौला दोनों के पानी बच्चे आएगा, मौला एक मरतबा मुझे इजाजत तो दीजिए, मौला मैं इन्हें देख लूंगा। आपने फरमाया अब्बास आप मेरी फौज के सिपहसालार, जनाबे अब्बास के आंसू बहने लगे। जनाबे अब्बास बहुत मयूर थे, हैरतमंद थे, कब मौला वो फौज कहां है जिसका मैं सिपहसालार हूं? मौला हुसैन ने आंसू पर लगा नहीं अब्बास अभी आप नहीं जा सकते, अजरकुमल अल्लाह। बस भाई अब अगर देख सके तो देखिए, नहीं तो आंखें बंद करके कर्बला चलिए। जनाबे अब्बास अपनी तलवार से टेक लगाए खड़े थे खैमों के सामने,
खैमे के अंदर से एक बच्ची की आवाज आ रही है, वो मशकीजे हिला हिला के देख रहे, शायद किसी मशकीजे में पानी रह गया। एक मर्तबा जनाबे पास ने आवाज सुनी, कुछ बच्चे अंदर रो रहे, मौला खैमे में आए, देखा एक 3.5 बरस की बच्ची खड़ी। मौला पास ने सवाल किया, दीदी क्या बात है? का चचा प्यास लग रही है, लेकर देखिएगा। जनाबे सकीना बार बार मशकीजे रुखसार पे लगाए, शायद ठंडक मिल जाए। का चचा प्यास बहुत ज्यादा, जनाबे अब्बास ने कहा, बीबी मशकीजा लीजिए, मेरा हाथ पकड़े, अपने बाबा से कह दीजिए, बाबा चचा से कहे हमें पानी ला। जनाबे सकीना आई, कहा बाबा चचा से कहे हमें पानी ला। मौला हुसैन ने फरमाया, अब्बास अब आप ऐसी सिफारिश लाए हैं मैं रद्द नहीं कर सकता, लेकिन अब्बास आपको पानी लाने की इजाजत है। जनाबे अब्बास ने मशकीजा लिया, कांधे में रखा, बेटा देखेगा, अलम हाथ में लिया, जब जाने लगे ना, मौला हुसैन ने आवाज दी, अब्बास जाने से पहले जरा आखिरी मरतबा सैदर से ले। अब्बास जैनब से अलविदा कर लिया। मौला हुसैन ने कहा ना, आखिरी मरतबा जैनब से ले लीजिए। जनाबे अब्बास बड़े गैरतमंद है, आए खैमे के बाहर खड़ी, बोले बुलंद आवाज से कहा, क्या बीबी आखिरी मरतबा सलाम करने आया था? जनाबे जैनब ने खैमे का पर्दा हटाया और एक मरतबा कहा, अब्बास आखिरी मरतबा खैमे में आ गया। अब्बास खैमे के अंदर आ गया, जनाबे अब्बास खैमे में गए, बीबी ने पाला था, दोनों बाहें गले में डाले और रोते कहने लगे, अब्बास जब मैं पहली मरतबा कूफे आई थी तो पापा ने मुझसे कहा था, जैनब आपको इसी शहर में कैदी बना के लाया जाएगा। अब्बास मैं सोचा करती थी जो बाबा ने कहा है वो सच है, लेकिन मैं सोचा करती थी किसकी जरूरत होगी मुझे कैदी बनाए, मेरा अब्बास जैसा भाई है। लेकिन अब्बास अभी जब आपने कहा ना दीदी अलविदा, अब्बास मुझे यकीन हो गया वो वक्त बड़ा करीब है जब मुझे कैदी बनाया जाए। जनाबे अब्बास के आंसू बहने लगे, एक मरतबा मौला खैमे से बाहर आ गए, जब बाहर में तो देखेगा, जब जनाबे अब्बास खैमे से बाहर आए ना, जनाबे जैनब ने कहा, बीबियो मैंने मदीने में पर्दे की जमानत ली थी, मैं जमानत वापस ले रही हूं, अब पर्दों की कोई जमानत नहीं, मेरा अब्बास चला गया, अब चादरें छिन जाएंगी, अब ताजियाने मारे जाएंगे, पर्दों का बचाने वाला चला गया। रुके, मैं तो शहादत पढ़ना चाह रहा था, 5 मिनट की जहमत दे दूं आपको। जनाबे अब्बास चले, जब चले ना, नहीं पढ़ता शहादत, जब जनाबे अब्बास चले तो एक छोटी सी बीवी सारे बच्चों से कहने लगी, बच्चों वो जो अलग जा रहा है ना वो मेरे चचा अब्बास का अलग है। बच्चे मेरे चचा पानी लेने जा रहे हैं, अभी मेरे चचा पानी लाएंगे, मैं अपने हाथों से सबको सैलाब करूंगा। जनाबे सकीना ने एक एक बच्चे के हाथ में कूजा दे दिया, बच्चे कूजे लेके खड़े हो गए, इतने में अलम आगे बढ़ा, 4000 सिर्फ 3 अंदाज से मौला अब्बास के आने पे फौज भागने लगी, भागो शेर आ गया। जनाबे अब्बास ने अपनी समाधि को फुरात में उतारा, मशकीजा भरा, मैंने सारे मसाए छोड़ दिए, जनाबे अब्बास वापस चले। जब नशेर में आया उतरा ना, जनाबे सकीना ने कहा, बच्चों को मेरे चचा फुरात में उतरे। एक मतलब अदम दोबारा निकला, खैमों की तरफ चलने लगा,
बीबी ने कहा बच्चों को मेरे चचा पास आए, छोटे छोटे बच्चे जबाने लबों को ढूंढने लगे, बस अभी पानी आने वाला, मैं कब देखूंगा, इतने में आलमगर खाने लगा। बीबी ने आवाज देके कहा बच्चों तुमने जमीन पर रख दो, मैं दुआ करूंगी, तुम आमीन कहना। बीबी ने छोटे छोटे हाथ उठाए और रो के कहा परवरदिगारा मेरे चचा की खैर हो, एक मजनून ने तीर मारा आंख में लगा, दाया बाजू में लगा। मैं नहीं पढ़ूंगा, बाया बाजू कलम। जनाब अब्बास ने दंदाने मुबारक से मशीजे को पकड़ा। आप जानते हैं ना जब कोई दुआ मांगता है वो हाथ उठाता है, और अगर किसी के हाथ ना हो कैसे दुआ मांगे। आंख में छोटा सा पार चला जाए जब तक निकालना लो दर्द होता है, और अगर आंख में तीर हो हाथ ना हो कैसे निकाले। नहीं पढ़ता। एक मर्तबा जनाब अब्बास ने सर झुकाया, घुटनों से तीर को पकड़ा, जब तीर को खींचा तो आवाज दी मौला बाजू बना। मौला ने बाजू उठाया सीधे से आया और रो के बताया कि मेरे अब्बास का बाजू है। आपके पहले देखा दूसरा बाजू बना, दूसरा बाजू उठाया, एक मतलब आगे बढ़े सर उठाया पे रखा, जनाब अब्बास ने सर उतार दिया। अब्बास मैं हुसैन हूं। कहा मौला मैंने पहचान लिया। अब्बास फिर सर क्यों उतारा। कहा मौला मेरा सर आपके दरों पे जब आप गिरेंगे किसी का दारू नहीं होगा। माना पढ़ो या नहीं पढ़ो। आप तो बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। आखिरी दिन में हाथ देकर कहो बेटे देखिए मैंने तमाम कर दिया। मौला भाई मैं नहीं पढ़ रहा। एक जुमला सुन लीजिए। जनाबे अब्बास से वसीयत की का मौला मेरी आखिरी वसीयत है, मौला मेरा लाशा खैमों में ना ले जाइए। मौला हुसैन ने पूछा अब्बास क्यों। कहा मौला को मेरे शकीनों से शर्म आएगी, पानी का वादा करके आया था, मौला में पानी ले आया था। मौला एक मजनून ने तीर मारा पानी बह गया, मौला मेरा नाशा खेमे में ना ले जा। मौला हुसैन ने कहा बात ठीक है। मौला हुसैन ने अलग लिया खेमे में आया। जनाबे सकीना खेमे के दरवाजे पे खड़ी थी। कहा बाबा चचा का अलम आप क्यों लाए, चचा अब्बास कहां है। मौला ने फरमाया सकीना आपके चचा फुरात के किनारे सो रहा है। बच्ची ने सुना चचा फुरात।